हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं लेके आया हूँ आप लोगों के लिए सैमसंग की वॉशिंग मशीन टॉप लोडिंग किस तरफ पीसीबी सेंस करते हैं। लोग देखते जाओ लास्ट तक, तब पता चलेगा किस तरफ सेंस करते हैं। मैंने वॉशिंग मशीन की पीसीबी खोल लिया है। अभी इसको उठाएंगे। अभी इसमें से स्क्रू है, मतलब नॉट को भी खोलना पड़ेगा, फिर कवर को खोलना पड़ेगा। अभी मैं पीसीबी का कवर भी खोल दिया है। ये पीसीबी खराब है, इसको चेंज करेंगे। पीसीबी चेंज करने के लिए आप लोगों को फर्स्ट टाइम क्या करना पड़ेगा, वह हैंडल खोलना पड़ेगा और उसका कनेक्टर इसी तरह खोलना, नहीं तो अब लोग भी कनेक्टर टूट जाएगा। अभी मैं नया पीसीबी लगाऊंगा इसमें। जो पीसीबी का कनेक्टर है वो अच्छी तरह लगाना चाहिए, नहीं तो पीसीबी जल जाएगा। अभी मेरा पीसीबी लगाना हो गया। अभी मैं इसको स्पिन मोड पर लगा कर स्टार्ट करेंगे। ड्रेन होता है या नहीं होता इसको देखेंगे आगे। अभी मैंने अभी स्पिन मोड पर चल रहा है वॉशिंग मशीन, लोग देख सकते हो। अभी पीसीबी का कवर लगा रहा हो और इसको भी लगा रहा हो, इसको स्क्रू से टाइट देना पड़ेगा। अभी मैं पीसीबी पूरा लगाएंगे इसमें, मशीन पर लगा लिया। मैंने पूरा पीसीबी लगा लिया है, आप लोग देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आप लोग नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा।